अमेज़न की नदी और शांत सरोवर के बीच एक अनोखी दोस्ती पिरण नाम के पिरान्हा और हंसक नाम के सफेद हंस के बीच पन। पिरण तेज तर्रार था जबकि हंसक शांत और समझदार। एक दिन नदी का बहाव अचानक तेज हो गया और कई छोटे जलीय जीव उसमें बहने लगे। हंसक ने ऊंचे पंखों से दिशा दिखाई और पिरण ने अपनी फुर्ती से सभी को सुरक्षित किनारे तक पहुंचाया। दोनों ने मिलकर बहुतों की जान बचाई। उस दिन से नदी और सरोवर के जीव समझ गए कि अलग अलग दुनिया से आए दोस्त भी मिलकर बड़ा काम कर सकते हैं। लेकिन फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।